सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo i17 के फ़ोन में अपने फ़ोन का वॉल्यूम कैसे बढ़ाएगा। गाइस आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप में धीम हो चुका है, परेशान हो गए हो, नहीं बढ़ रहा, कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में आपको हम पूरी जानकारी बताएंगे। इसके लिए सेटिंग ओपन कर लेना। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। जब आप ऊपर की तरफ इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करोगे, नीचे की साइड पे देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आएगा। ये इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होगा। या नीचे की साइड पे देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन हमारे फ़ोन में ऑफ होगा, बंद होगा गाइस। अगर ये वाला ऑप्शन आप अपने फ़ोन में जब ऑन कर दोगे तो यहाँ पे ऐसा 100% आवाज़ बढ़ता था, यहाँ से 150% आवाज़ बढ़ेगा। यहाँ की स्पीड 150 की हो जाएगी, फुल आवाज़ में होगा। इस प्रकार से यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। और इसके बाद यहाँ ऊपर की साइड पे इस वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करके यहाँ से बढ़ा और कम कर सकते हो। यहाँ ऊपर की साइड पे जो दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से कोई भी वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो इस प्रकार से बढ़ा सकते हो। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।